चलो आ जाओ, बैठो, चलते हैं, एक चक्कर मार कर आते हैं, थोड़ा फ्रेश हो जाएंगे। ये है चर्चगेट स्टेशन। ये चर्चगेट स्टेशन है। काफ़ी यहाँ पहले गांधी जी का एक अच्छा पोस्टर लगा हुआ था, वो सब हट गया। पूरा कांच का इसका फैसेट बनाए थे, वो हटा दिया, अभी खोल कर निकालेंगे। ये देखो, चर्चगेट से ही लगकर ये रेलवे का हेड ऑफिस है। हेरिटेज स्ट्रक्चर में काफ़ी खूबसूरत लगता है। ये चर्चगेट स्टेशन है, साइड से देखो ट्रेन आकर रुकी हुई है। ये फैशन स्ट्रीट है यहाँ पर। ये यहाँ से लेकर आगे तक है ये फैशन स्ट्रीट। सस्ते कपड़े और सस्ते, ये अभी पुलिस चौकी आ गया, इससे आगे फिर से फैशन स्ट्रीट शुरू हो जाता है। सस्ते कपड़े, जूते, चप्पल, सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और यहाँ पर काफ़ी अच्छा गार्डन भी रोड साइड में मेंटेन कर दिया है। खूबसूरत पार्क बना दिया है, थोड़ा अच्छा लगता है। अब यहाँ से ही चलेंगे हम लोग, CST आगे है। ये महानगर पालिका की बिल्डिंग लेफ्ट साइड में ब्लू कलर से, और ये सामने CST स्टेशन। काफ़ी खूबसूरत है। इसके ऊपर तो हम लोगों ने ब्लॉग बनाया भी है। और अभी ये सिग्नल मिल गया। आज थोड़ा सा सुरक्षा व्यवस्था ज़्यादा चाक चौबंद है, काफ़ी टाइट सिक्योरिटी है। चलो लायन गेट से चलते हैं। आगे लायन गेट, चीता गेट आएगा, नेवी का मेन जो गेट है नेवी का, वो आएगा। ये सारे लोग ऐसे ही रोड पार कर लेते हैं, सिग्नल है तो वेट भी नहीं कर रहे हैं। ऐसा ही देखो, ये आ रहा है टैक्सी वाला। बहुत ध्यान देकर गाड़ी चलाना पड़ता है, कब कहाँ से कौन कूद पड़े नहीं मालूम। ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, यहाँ से ही नोट छपता है। और ये आ गया एशियाटिक लाइब्रेरी। इसको बहुत सारे मूवी में देखा गया होगा, पहले के मूवीज़ में भी, आज के मूवीज़ में भी बहुत बार कोर्ट के रूप में दिखाया जाता है। कई तरह से इसको दिखाया गया है। और ये एशियाटिक लाइब्रेरी है, और यहाँ पर ही हार्मोन सर्कल है, काफ़ी अच्छा गार्डन है।
और ये यहाँ पर नेवी का ये सब गेट शुरू हो जाता है। देखो यहाँ पर चीता गेट, अंदर आने जाने के लिए नेवी ऑफिसर्स के लिए गेट है। अब आगे आएगा लॉयन गेट। ओ ये देखो एलिफेंट गेट, गेट का नाम है वो चीता गेट, एलिफेंट गेट। अभी आगे आएगा लॉयन गेट। ये इधर में नहीं आया पहले कभी। ये देखो ये एलिफेंट गेट, यही है लॉयन गेट। आगे इसके अंदर क्या होता है? ये अंदर जाते हैं, वो शिप वगैरह है। देखो ये लॉयन गेट, ये अंदर शिप वगैरह है, जो शिप और वो अपनी सबमरीन वगैरह होती है ना, वो है मास्टर गेट। तो ये सारी चीज़ें, ये गेट वगैरह नेवी ऑफिसर्स के आने जाने के लिए है। और नौसेना सदन। देखो ये है गेटवे ऑफ इंडिया, लेकिन क्या अंधेरे में तो दिख ही नहीं रहा। ये ताज होटल की नई वाली बिल्डिंग, पुरानी वाली वो पीछे। हाँ देखो ये पुरानी वाली बिल्डिंग है, ये नई वाली। और यहाँ से गेटवे ऑफ इंडिया दिखेगा, वहाँ से नहीं दिख रहा था, अंधेरा था। ये यहाँ से देखो, थोड़ा लाइट दिया है, लेकिन इतना भी खूबसूरत लाइटिंग नहीं किया गया है कि मज़ा आए देखकर, लेकिन फिर भी दिख तो रहा है कम से कम। और ये ताज होटल, ये देखो कितना खूबसूरत दिख रहा है लाइट से इस समय। ये वही होटल है जहाँ पर कि टेररिस्ट अटैक हुआ था इस होटल में, और एक साइड इसकी यहीं का एक साइड ख़राब हुआ था, तो अभी बना लिए हैं सब। अच्छा लग रहा है, बहुत खूबसूरत है ये होटल। अंदर शॉप वगैरह भी देखो कितने खूबसूरत है। और यहाँ से चलो ये समंदर के किनारे ले चलते हैं, किनारे। अब यहाँ से ही दूसरे साइड से यदि जाएंगे उस साइड में, तो कुलाबा काजवे वगैरह हो जाएगा, कुलाबा जाने के लिए नेवी नगर वगैरह। और फिर उसके बाद कप परेड वगैरह हो जाएगा। तो उधर अभी मन में आ रहा है कि नहीं जाते हैं, इधर ही थोड़ा सा बैठते हैं, ताज़ी हवा लेते हैं, फिर यहीं से वापस हो जाएंगे। वाह, ये इस साइड का देखो सी फेसिंग जो घर है, कितना खूबसूरत, एकदम खुली हवा सब कुछ। और यहाँ पर एक रेडियो क्लब है, काफ़ी रेप्यूटेड क्लब है यहाँ का, और उसका एक कैफेटेरिया, खुला हुआ लॉन्ज। अब यहाँ पर आ गए हम लोग, थोड़ी देर बैठेंगे, रेस्ट करेंगे, थोड़ा रेस्ट करने के बाद फ्रेश हवा लेने के बाद फिर चलेंगे ऑफिस। देखो ये सारी क्रूज शिप हैं, फिर कार्गो शिप हैं, फिर ऐसे लोगों के याट हैं, बहुत मतलब प्राइवेट वाले जो बोट होते हैं वो सब हैं, ये सब। और ट्रेवलिंग के ये जो टूरिस्ट का भी नौका होता है वो सब भी हैं। ये जो लाइट दिख रहा है वो समंदर के अंदर शिप का है, ऐसे कोई जगह नहीं है, कोई सिटी वगैरह का नहीं है। तो ये लाइट वगैरह, और फिर ऐसे ही गेटवे ऑफ इंडिया यहाँ दिख रहा है अपना। और फिर ये ताज होटल देखो कितना लाइट में खूबसूरत दिख रहा है, मस्त। अभी लगता है कि नया पेंट भी हुआ है, काफ़ी खूबसूरत, अच्छा लग रहा है। और ये एरिया एक्चुअली शांत हो जाता है, सिर्फ एक खुला रास्ता है जहाँ से कि नॉर्मल गाड़ियाँ इधर के लोगों का ही आना जाना रहता है, तो बहुत भीड़ भी नहीं है, तो सुकून रहता है, बहुत मज़ा है। तो अभी हम लोग थोड़ा रेस्ट करेंगे, फिर उसके बाद चलेंगे। तो आज हम लोग ऐसे ही घूमने निकले थे, तो CST से होते हुए फिर लायन गेट वगैरह जहाँ से नेवी वगैरह का आना जाना है, फिर गेटवे आए, फिर यहाँ पर ताज वगैरह देखे। अभी यहाँ पर ही रुकने का मन कर रहा है, आगे जाने का मन नहीं कर रहा है। तो आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। जब आप लोग कमेंट करते हैं, कुछ पूछते हैं, तो हमें अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है उससे, आप लोगों से। तो बस इस वीडियो में इतना ही। तो आप जहाँ भी रहिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, और कोई भी परिस्थिति हो उसमें लगे रहिए, डटे रहिए। धीरे धीरे जब काम करते रहेंगे, हमेशा पॉजिटिव सोच के साथ में काम करिए। ये मानकर चलिए
आप असफलता के बारे में सोचिए ही नहीं, चाहे कितने बार असफल हो रहे हैं ये मैटर करता ही नहीं। हमेशा सफलता को दिमाग में रखिए, असफलता को नहीं। सफलता को दिमाग में रखेंगे तो सफलता मिलेगी, असफलता को दिमाग में रखेंगे तो असफलता मिलेगी। तो आप हमेशा अपने सक्सेस के ऊपर फोकस करिए, वो मिलेगा ही। कितना टाइम लगता है ये मैटर नहीं करता। थैंक यू, बाय बाय।